बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम फ़री व्लॉग्स में खुशामदीद कहते हैं। आज हम आपके लिए बहुत अच्छा नुस्खा लेकर आए हैं। क्योंकि आजकल जिस तरह का मौसम जा रहा है और तमाम लोगों में खांसी जो है वो बहुत ज़्यादा हो रही है। तो हमने तो ये जो नुस्खा बताएंगे वो हम इंशाल्लाह आपको बताते हैं अमरूद का। क्योंकि हमने अपने घर में भी आजमाया है, क्योंकि मेडिसिन से तो आराम नहीं आ रहा था। तो फिर हमने अमरूद का नुस्खा जो है वो किया, तो उससे हमें बहुत फ़ायदा हुआ। क्योंकि अल्लाह ताला की हर नेमत में अल्लाह ताला ने इंसान के लिए तंदुरुस्ती रखी है। और अमरूद जो है वो डिप्रेशन स्पेशलिस्ट है। अमरूद में मौजूद मैग्नीशियम मसल्स और असाब को पुरसकून करता है। इसलिए दिन भर के कामों के बाद इसे खाने से मसल्स को सुकून मिलता है, ज़हनी तनाव में कमी आती है और जिस्मानी तवानाई बढ़ती है। तो आपने करना ये है कि आपने अमरूद लेना है कि जो बहुत ज़्यादा पक्का भी ना हो और कच्चा भी ना हो। आपने लेना है और उसको जो डंडी वाला हिस्सा होता है उसको काट लेना है। पहले तो अमरूद को अच्छी तरह से आपने धो लेना है साफ़ पानी से। फिर आपने जो डंडी वाला हिस्सा है उसको काट लेना है और उसको आपने करना ये है कि गोल शेप में काटना है। और जब आप उसको गोल शेप में काटेंगे, आपको आगे हम वीडियो में दिखाएँगे। और आपने ये जो पूरी वीडियो है, पूरे गौर से और तवज्जो से देखनी है। क्योंकि आजकल की जो मेडिसिन है वो असर नहीं करती। तो अल्लाह ताला की जो नेमत है ना, हमने तो खुद आजमा के देखा है कि इससे हमें बहुत फ़ायदा हुआ है। क्योंकि मेडिसिन से फ़ायदा नहीं हो रहा था, तो हमने सोचा कि आप तक भी ये पहुंचाई जाए रेसिपी। रेसिपी ही कह सकते हैं, नुस्खा। ये देखें जी, 3 टुकड़ों में हमने काटा है और बिल्कुल इसी तरह आपने गोल शेप में काट लेना है। और तवा जो हमने मीडियम आंच पे रख दिया है। और अब देखें, हमने जो 3 टुकड़ों में काटा था उसको देखें हम एक साइड से गरम कर रहे हैं। और ये देखें हाथों की मदद से दबाकर। और अब जो उस तरफ से गरम हो गया तो हम दूसरी तरफ से उसको हीट पहुंचा रहे हैं ताकि वो गरम हो जाए। तो इसी तरह एक-एक करके तीनों टुकड़ों को इसी तरह कर लेना है। और जब ये नीम गर्म हो जाएंगे तो आपने खाने हैं। और आप कोशिश कीजिएगा कि रात के वक़्त उसको खाएँ। तो पानी जो है वो बिल्कुल नहीं पीना, खाने के बाद पानी बिल्कुल नहीं पीना। और ये खा के आपने सो जाना है, कोई और चीज़ भी ना खाएँ, कोशिश करें। और पानी जो है वो बिल्कुल नहीं पीना। और आप ये नुस्खा जो कोशिश करें कि 3 दिन तक इसी तरह इस्तेमाल कर लें। काटना भी 3 टुकड़ों में है अमरूद को, और नुस्खा जो है वो 3 दिन ही इस्तेमाल करें। और इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला जो है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े में जिसको भी खांसी की तकलीफ़ है, अल्लाह ताला इंशाअल्लाह ताला बिल्कुल ठीक करेगा। क्योंकि हमारे घर में भी आराम आया है। और अल्लाह ताला हर किसी को सेहत और तंदुरुस्ती दे। और आपने अपने कमेंट्स भी देने हैं और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को बताना भी है ताकि इससे फ़ायदा हो। हम आपको दुआओं में बहुत ज़्यादा याद रखते हैं, अपने दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।